बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुहतरम नाज़रीन कराम, आपसे गुजारिश है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप तक जितने भी रूहानी वज़ाइफ हों वो आप तक पहुँचते रहें, आप तक शरई मसाइल भी पहुँचते रहें और आप दीन की बातों से और रूहानी वज़ाइफ से हमेशा के लिए मुस्तफ़ीद होते रहें। मुहतरम नाज़रीन कराम, अगर किसी को खांसी है और वो खांसी किसी भी तरह से जा नहीं रही और कई दवाएं खा ली लेकिन दवाओं का भी असर नहीं हो रहा, तो आप ये अमल करें। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह के फ़ज़ल और हुक्म से उम्मीद है कि आपकी ये परेशानी, ये खांसी की परेशानी इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ख़त्म होगी। इसके लिए आपको बहुत ही मुख्तसर वजीफ़ा करना है, बहुत ही मुख्तसर दुआ है, वो आपको पढ़नी है। दुआ ये है कि आपको काले नमक पर सूरतुल इखलास 21 मरतबा पढ़नी है। अव्वल आखिर 3 बार दुरूद शरीफ पढ़ना है। ये अमल आपने करना है। आप किसी भी वक्त इस अमल को कर सकते हैं, चाहे किसी नमाज के बाद करें, चाहे सुबह या शाम, किसी वक्त भी इस अमल को कर सकते हैं। अलबत्ता इस अमल को करने से पहले बावज़ू होना ज़रूरी है। बावज़ू इस अमल को करें। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हर रोज़ इस अमल को करने से अल्लाह के फ़ज़ल और हुक्म से आपको ये जो खांसी की बीमारी है, ये जो खांसी की तकलीफ़ है, आपसे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ वो दूर हो जाएगी और आपको इस परेशानी से निजात मिलेगी। इसके अलावा अगर आप किसी भी परेशानी के अंदर मुब्तला हैं और आप चाहते हैं कि आपको रूहानी मुस्तनद और मुजर्रब वजीफ़ा बताया जाए, तो आप किसी भी वक्त हमसे राब्ता कर सकते हैं। हम तमाम इलाज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा के लिए बताते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह।